एक गरीब आदमी रोज जंगल के पास लकड़ी काटने जाता था। वहीं एक छोटा सा बंदर रहता था जो रोज आदमी के पास आकर बैठ जाता। आदमी उसे अपने खाने में से थोड़ा थोड़ा दे देता और धीरे धीरे दोनों अच्छे दोस्त बन गए। एक दिन लकड़ी काटते काटते आदमी अचानक बीमार पड़ गया और वहीं बेहोश होकर गिर गया। बंदर डर गया। वह आदमी को उठाने की बहुत कोशिश करता रहा, लेकिन आदमी नहीं उठा। बंदर जोर जोर से चिल्लाने लगा। उसकी आंखों से आंसू बहने लगे, लेकिन जंगल में कोई नहीं आया और आदमी वहीं हमेशा के लिए सो गया। आज भी वही बंदर उसी जगह रोज बैठकर अपने दोस्त का इंतजार करता है।